Bismillahirrahmanirrahim. My name is Wajid Khan and I'm a respiratory therapist in LRH, Peshawar. And today our presentation topic is winning criteria. तो एक पेशेंट जब हमारे पास इंटुबेटेड आता है तो ये हमारा कोशिश होता है कि इसको जितनी जल्दी हो सके इसको हम क्या कर दें, एक्सटुबेट कर दें, क्योंकि प्रोलॉन्ग टाइम इंटुबेशन इसकी साइड इफ़ेक्ट होती है और इससे बचने के लिए हमारा कोशिश की इसको जितनी जल्दी होती है उसको एक्सटुबेट किया जाए। ये साइड इफ़ेक्ट जो है इसमें सबसे जो मेन है वो है वेप, वेंटिलेटर एसोसिएटेड निमोनिया। ये प्रोलॉन्ग टाइम इंटुबेशन की वजह से होती है। इसके अलावा जो सेकेंडली जो हमारे पास वो है बोन मैरो सेपरेशन है, ये भी होती है। और इसके अलावा जो हेमेटोपैथिक सिस्टम सप्रेशन, ये भी प्रोलॉन्ग टाइम इंटुबेशन की वजह से होती है। इसके अलावा इंट्राऑकुलर प्रेशर ऑफ द पेशेंट मतलब वो ज़्यादा होती है। और साथ साथ ये भी है जो हमारे पास जी सिस्टम्स अल्सर डेवलप कर लेते हैं, तो ये जो होता है हमारे पास प्रोलॉन्ग टाइम इंटुबेशन की वजह से होती है। तो इससे बचने के लिए हमारा कोशिश होती है कि पेशेंट को जितनी जल्दी हो सके इसको हम क्या करें, एक्सटुबेट किया जाए। तो इसमें जो विनिंग क्राइटेरिया होती है ये पेशेंट इसकी मतलब एक हम डिसीजन लेते हैं और इसके थ्रू हम पेशेंट को क्या कर लेते हैं, एक्सटुबेट कर लेते हैं। इसमें सबसे पहले जो हमारे पास है वो क्लिनिकल स्टेटस ऑफ द पेशेंट। तो क्लिनिकल स्टेटस ऑफ द पेशेंट में सबसे जो हम बेसिक चीज़ देख लेते हैं वो बेसिक पैथोलॉजी है, जिसकी वजह से ये पेशेंट को इंटुबेट किया हुआ है वो रिजॉल्व हुआ है कि नहीं। इसके अलावा सेकेंडली हमारे पास जो पेशेंट का GCS होते हैं कि GCS में इम्प्रूवमेंट आई हुई कि नहीं। यानी कहते हैं कि जब पेशेंट के इंटुबेटेड पेशेंट की GCS मोर देन यानी अबाउ देन 8 होती है तो ये इसके विनिंग की जो सक्सेसफुल विनिंग रेट वो होते हैं, रेशो होती है वो 75% होती है। और जिसकी मतलब GCS लेस देन 8 होती है तो इसकी 35% मतलब एक्सटुबेशन मतलब सक्सेसफुल एक्सटुबेशन की चांसेस होती है, मतलब विनिंग की चांस होती है। इसके अलावा हम देखते हैं पेशेंट के कफ को कि पेशेंट के कफ जो है वो एडिक्वेट है कि नहीं। और साथ साथ हम पेशेंट की सिक्रीशन भी देखते हैं कि पेशेंट की जो सिक्रीशन है, क्योंकि सिक्रीशन की वजह से फिर एयरवे ब्लॉक हो जाती है और फिर रीइंटुबेशन की मतलब चलने की चांसेस बहुत ज़्यादा होती है। तो इससे बचने के लिए पेशेंट की सिक्रीशन भी कम होनी चाहिए। और इसके अलावा हमारे पास जो होता है पेशेंट हेमोडायनामिकली स्टेबल, मतलब आइनोट्रोपिक सपोर्ट पे तो नहीं है, अगर है तो मिनिमम आइनोट्रोपिक सपोर्ट है, ज़्यादा आइनोट्रोपिक सपोर्ट पे तो नहीं है। इसके अलावा इसकी जो ECG है, ECG में कुछ एस्केमिक चेंजेस वगैरह तो नहीं है, मतलब टी वेव इन्वर्जन वगैरह तो नहीं है। तो ये सब के सब हमारे पास जो है ये क्लिनिकल क्राइटेरिया में आती है। फिर हम चले जाते हैं वेंटिलेशन क्राइटेरिया की तरफ। वेंटिलेशन में सबसे जो हम देख लेते हैं इसको पेशेंट को जो होता है PCO2 देख लेते हैं कि पेशेंट की PCO2 हमारे पास 50 से ज़्यादा ना हो। इसके अलावा जो है हमारे पास जो पेशेंट जो होता है वो टू मच टेकैप्निक ना हो, मतलब रिस्पायरेटरी रेट लेस देन 35 होनी चाहिए पेशेंट का। इसके अलावा जो है मिनट वेंटिलेशन जो बना रहा है पेशेंट वो लेस देन 10 होनी चाहिए। और इसके अलावा जो हमारे पास है RSBI, रैपिड शैलो ब्रीथिंग इंडेक्स। RSBI हम इस तरह कर लेते हैं, रिस्पायरेटरी रेट डिवाइडेड बाई टाइडल वॉल्यूम। तो ये टाइडल वॉल्यूम जो होता है हमारे पास ml में होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसको लीटर में कन्वर्ट कर दे तो ये जो होते हैं सक्सेसफुल मतलब इसके लिए हमें होनी चाहिए कि लेस देन 105 होनी चाहिए RSBI, ठीक है ना। तो जब पेशेंट को एक्सटुबेट करते हैं तो इसके लिए RSBI वैल्यू 105 से कम होनी चाहिए। ये तो हो गया। इसके अलावा हमारे पास जो होता है ऑक्सीजनेशन क्राइटेरिया की तरफ फिर हम चले जाते हैं। ऑक्सीजनेशन क्राइटेरिया में सबसे बेस्ट जो फर्स्ट देख ले वो पेशेंट का हम सिचुएशन देख लेते हैं कि पेशेंट की सिचुएशन हमारे पास मोर देन 90 होनी चाहिए। इसके अलावा PO2 EBGs में जो हमारे पास आती है वो विदाउट जब पीप होते तो 60 से ज़्यादा होनी चाहिए। अगर पीप मतलब वो दे दिया आपने तो पेशेंट के मतलब 80 से अबव होनी चाहिए। और FiO2 आपने टेपर डाउन किया हो मतलब अप टू 40 या उससे कम। और FiO2 टेपरिंग डाउन इसके भी हमारे पास फार्मूला है। और फार्मूला इस तरह है कि जो पेशेंट जो आप मतलब जितने आप PO2 आप मतलब चाहते हो इसको मल्टीप्लाई करेंगे FiO2 के साथ और फिर इसको टोटली डिवाइड कर लेंगे जो PO2 आपके पास EBGs में आया हो, यानी इस पे आप डिवाइड करेंगे तो ये FiO2 की हमारे पास टेपरिंग डाउन फार्मूला है। तो FiO2 के टेपरिंग डाउन जो फार्मूला है वो है डिज़ायर PO2
इसको मल्टीप्लाई करेंगे करंट FiO2 जिस पर आपने ABGs किए हुए हैं, इसको डिवाइड करेंगे PO2s इन ABGs। तो ये हमारे पास FiO2 टेपरिंग डाउन फार्मूला है, इसके थ्रू हम FiO2 क्या करेंगे, टेपर डाउन करेंगे। तो ये तो हो गया ना। इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं पल्मोनर रिजर्व एंड मेजरमेंट। तो इसमें हम देख लेते हैं कंप्लाइंस ऑफ द लंग्स। कंप्लाइन एक्चुअली कहते हैं किसको, कंप्लाइन डिस्टेंसिबिलिटी ऑफ द लंग्स इज कॉल्ड कंप्लाइन। तो इसमें जो हम बेसिकली देख लेते हैं ऑस्टैटिक कंप्लाइन देखते हैं। ऑस्टैटिक कंप्लाइन जो हमारे पास है वो है टाइडल वॉल्यूम डिवाइडेड बाय ड्राइंग प्रेशर। और ड्राइंग प्रेशर हम इस तरह मेजर करेंगे, प्लेट माइनस पीप से। और जो नॉर्मल वैल्यू है इसका वो है 100 ml पर cm H2O। तो ये तो हमारे पास जो है स्टैटिक कंप्लाइन की जो नॉर्मल वैल्यू है वो हमारे पास ये है। इसके अलावा जो होता है एयरवे रेजिस्टेंस जो है वो स्टेबल मतलब वो हुआ है कि नहीं। और रेजिस्टेंस को एक्चुअली हम इस तरह मतलब मेजर करेंगे, पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर माइनस प्लेटो डिवाइडेड बाय फ्लो। और इसकी जो हमारे पास तो रेजिस्टेंस हम इस तरह मेजर करेंगे, पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर माइनस प्लेटो डिवाइडेड बाय फ्लो। अब जब फ्लो आप 60 मतलब सेलेक्ट करेंगे तो इस वक्त जो हमारे पास जो नॉर्मल रेजिस्टेंस आ रहा है वो है 5 to 10 cm H2O पर लीटर। ये हमारे पास नॉर्मल रेजिस्टेंस होते हैं। फिर ये मतलब इसके बाद हम चले जाते हैं SBT ट्रायल की तरफ। और SBT ट्रायल जो होता है ये हम वेंटिलेटर पे भी दे सकते हैं और पेशेंट को DPs के थ्रू भी दे सकते हैं। और इसकी हमारे पास ड्यूरेशन जो होता है वो 30 मिनट होते हैं। और इसमें हम पेशेंट को असेस कर लेते हैं कि हम मतलब पेशेंट एक्सटूबेशन के काबिल है कि नहीं। तो जब SBT ट्रायल आपके पास मतलब सक्सेसफुल हो जाता है तो आपको किस तरह मतलब पता चलता है कि SBT ट्रायल हमारा सक्सेसफुल हुआ या नहीं। तो इसमें सबसे पहले जो होता है आप पेशेंट की EBGs मतलब EBGs में आपके पास जो PO2s होते हैं वो पेशेंट के मतलब मोर देन 80 होनी चाहिए जब आप मतलब पेशेंट के वेंटिलेटर के साथ अटैच किया है। इसके अलावा पेशेंट की PCO2 लेस देन 50 होनी चाहिए। और पेशेंट जो होता है हमारा टेकेपनिक ना हो मतलब रिस्पायरेटरी रेट जो होता है लेस देन 35 से होनी चाहिए। पेशेंट जो होता है हमारा टाइडल वॉल्यूम 5 ml पर kg स्पॉन्टेनियस टाइडल वॉल्यूम बना रहा हो। इसके अलावा जो होता है RSBI भी मतलब वो जो है 105 से कम होनी चाहिए। और इसके अलावा हार्ट रेट भी पेशेंट टू मच टैकीकार्डिक ना हो मतलब 140 से कम होनी चाहिए पेशेंट के। तो ये हमारे पास विनिंग की तो मतलब हो जाती है। अगर आपके पास ये नहीं मतलब पेशेंट की PuCO2 मतलब 50 से अबव है, PO2 60 से कम है, और इसके अलावा पेशेंट का जो pH है वो मतलब 7.30 से कम है, और ये तो इसके अलावा जो RSBI 105 से अबव है, और इसके अलावा पेशेंट की BP मतलब वो मतलब कम हो रहा है, एनोट्रोपिक सपोर्ट में मतलब बढ़ रहा है इसकी वजह से भी, या हार्ट रेट पेशेंट का जो है ना 140 से टू मच टैकीकार्डिक है, टू मच टैकेपनिक है, तो आपकी SBT ट्रायल क्या हो जाती है फेल की तरफ। और पेशेंट एजिटेड भी है और इसके अलावा साइनोस भी हो रहा है, तो आपके पेशेंट जो है SBT ट्रायल किया है सक्सेसफुल नहीं है। तो फिर इसके बाद हम देख लेते हैं अगर आपके पास SBT ट्रायल भी सक्सेसफुल हुआ मतलब जो हमने बताया था उस पे पेशेंट मतलब वो हो गया है PO2 और PCO2 pH मतलब सब कुछ नॉर्मल है, तो फिर हम चले जाते हैं PF रेशो की तरफ। PF रेशो जो होता है वो हमारा इस तरह PaO2 जो ABGs में आते हैं इसको FiO2 पे डिवाइड कर देंगे। अगर आपके PF रेशो मोर देन 200 हुआ तो आप यू कैन गो फॉर एक्सटूबेशन, तो आप पेशेंट को क्या कर सकते हैं, एक्सटूबेट कर सकते हैं। तो इसके बाद हम चले जाते हैं इसके बाद हम कर लेते हैं कफ लीक टेस्ट है। कफ लीक
कफ टेस्ट। कफ टेस्ट हम इस तरह करते हैं कि पेशेंट जो है फॉर एग्जांपल वेंटिलेटर पे है, सेमी मोड पे है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल पेशेंट के आप जो है ना ओरली सक्शन करेंगे, क्योंकि जब आप मतलब जो ट्यूब जो है मतलब वो डिफ्लेट करेंगे, बैलून डिफ्लेट करेंगे, तो इस वक्त एक्सपायरेशन की चांसेस बहुत ज़्यादा होती है। अगर ओरल सिक्रीशन है पेशेंट का और आप वो कर देंगे, डिफ्लेट कर देंगे, इसकी वजह से फिर पेशेंट का क्या होगा, एक्सपायरेशन होगा। तो आप यंकर के साथ पेशेंट का फर्स्ट ऑफ ऑल वो करेंगे, सक्शन करेंगे, ओरल सक्शन। इसके बाद आप पेशेंट के जो है ना जो बैलून है वो डिफ्लेट करें। फिर आप देख लेंगे एक्सपायरेटरी टाइडल वॉल्यूम को। अगर पेशेंट के एक्सपायरेटरी टाइडल वॉल्यूम कम हो रहा है, मतलब कि यहाँ पे लीक हो रहा है, ट्रैकिया मतलब वो लीक हो रहा है, लेरेंजल एडिमा डेवलप नहीं हुआ, तो इसका मतलब है कि आपके कफ लीक जो है वो पॉजिटिव है, मतलब लेरेंजल एडिमा डेवलप नहीं हुआ। अगर आपने जो है ना डिफ्लेट कर दिया और फिर स्टिल पेशेंट के जो है एक्सपायरेटरी टाइडल वॉल्यूम में कुछ कमी नहीं आ रही, इट्स मीन्स कि यहाँ पे लेरेंजल एडिमा डेवलप हुआ है और पेशेंट आपको मतलब एक्सटुबेट नहीं कर सकते आप, क्योंकि जब इसकी वजह से ऑब्स्ट्रक्शन मतलब वो की खतरा होती है, तो आप जो है ना कफ लीक जब नेगेटिव आएगी तो आपको पेशेंट को क्या करेंगे, एक्सटुबेट नहीं करेंगे। अब ये जो क्राइटेरिया मैंने बताया, ये मतलब ज़रूरी नहीं है कि सारा के सारा पेशेंट में मतलब सब कुछ मौजूद होगा। अगर इसमें एक भी मिसिंग हो तो आप पेशेंट को एक्सटुबेट नहीं कर सकते। इसके मतलब आप एक डिसीजन लेंगे, क्लिनिकल डिसीजन, और इस डिसीजन के थ्रू आप पेशेंट को क्या करेंगे, एक्सटुबेट करेंगे। अब जब आप पेशेंट को एक्सटुबेट की तरफ जा रहे हो, मतलब पेशेंट को एक्सटुबेट, तो आप मतलब ये सोच जाएंगे कि ये पेशेंट को मैं दोबारा री इंटुबेट करूँगा। इसका मतलब ये है कि आप जो है जिस तरह पेशेंट के इंटुबेशन की तरफ मतलब अपने साथ जो ट्रॉली में जो ETT आप लेते हैं, जिस तरह पेशेंट को इंटुबेट कर लेते हैं, तो इसके लिए आप डिफरेंट साइज ETT लेते हैं, लेरेंजोस्कोप लेते हैं, एम्बूबेक लेते हैं, सक्शन केस डिफरेंट साइज मतलब ले लेते हैं। तो ये सब के सब अपने साथ लेके जाना है। फिर आपने जो है पेशेंट को सेटिंग पोजीशन, मतलब जो एंगल हम दे रहे हैं वो है 45 to 60 डिग्री। इसकी मतलब पेशेंट को आपने सिटिंग पोजीशन में कर दिए और पेशेंट का आपने जो है डीप सक्शन कर दिया, ओरली भी और इसके बाद जो है ना ETT में भी। तो जब वो मतलब ट्यूब ने आपने डिफ्लेट किया, तो फिर सक्शन के साथ आप क्या करेंगे, पेशेंट को मतलब वो ट्यूब भी आप निकालेंगे। अब कहते हैं कि ICU में जो है 10 to 15% पेशेंट जो होता है वो री इंटुबेशन में चले जाते हैं, और इसकी जो सबसे जो मेन काज है वो है मोस्टली जो होते हैं पुअर न्यूट्रिशनल स्टेटस, मतलब पुअर न्यूट्रिशन की वजह से, और सेकेंडली जो होता है वो है एनीमिया, क्योंकि मसल की वो हो जाती है, एट्रोफी हो जाती है, और इसकी वजह से जो है पेशेंट जो है ना अपनी जो है रिस्पिरेशन मतलब वो मेंटेन नहीं कर सकता, तो इसकी वजह से पेशेंट फिर दोबारा से री इंटुबेशन में चले जाते हैं। और आपने मतलब वो करना है कि पेशेंट को री इंटुबेशन से भी बचाना है, क्योंकि री इंटुबेशन की मतलब वो है बहुत साइड इफ़ेक्ट होता है, जिसमें आपके पास हाइपोक्सिया भी हो सकती है, आपके पास इंजरी भी हो सकती है, मतलब डेंटल इंजरी भी हो सकती है, आपके पास एक्सपायरेशन भी हो सकती है, और पेशेंट कार्डिक अरेस्ट में भी जा सकती है। तो ये सब कुछ हो सकते हैं। तो ये था मतलब विनिंग क्राइटेरिया। अब हम करें इसको समराइज़ करेंगे। तो समराइज़ में ये है कि हम जो था बेस्ट जो विनिंग में, तो हम इसको 1 by 1 समराइज़ कर लेते हैं। तो ये है कि जो बेसिक पैथोलॉजी जो है, जो इसकी वजह से पेशेंट इंटुबेट हुआ, वो रिजॉल्व हुआ है कि नहीं। तो सबसे जो है फर्स्ट बेसिक पैथोलॉजी, जिसकी वजह से मतलब पेशेंट को हमने इंटुबेट किया था, वो रिजॉल्व हुआ है कि नहीं। सेकेंडली हम देख लेते हैं पेशेंट के GCS। जो इंटुबेटेड पेशेंट होता है इसकी हम GCS जो होता है वो 10 लेते हैं, क्योंकि वर्बली वो इसमें ETT होती है, तो वर्बली जो हम इसको एक्सक्लूड कर लेते हैं। और जिस तरह मैंने बताया था कि पेशेंट के GCS जब मोर देन 8 होती है, इसकी 75% चांसेस होती है, और जब लेस होती है मतलब तो 35% सक्सेसफुल एक्सटुबेशन की वो होती है, मतलब चांसेस होती है। इसके बाद जो होता है वेंट की तरफ हम आ जाते हैं। तो वेंट मतलब वो जो है जो पैरामीटर हमने सेलेक्ट किया वो मिनिमम होती है। जिस तरह जो है FI2 है पेशेंट का, वो कहते हैं कि लेस देन 40 होनी चाहिए, और इसके अलावा जो होता है पीप जो होता है लेस देन 8 होनी चाहिए, प्रेशर सपोर्ट भी इस तरह लेस देन 8 होनी चाहिए पेशेंट का। तो ये हम सब कुछ देख ले, मतलब जब मिनिमम वो है रिक्वायरमेंट है पेशेंट का,
तो फिर हम एक्सटुबेशन की तरफ चलते हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं इलेक्ट्रोलाइट ऑफ द पेशेंट के। इलेक्ट्रोलाइट में जो होते हैं मेनली जो है सोडियम जो है, पोटाशियम है, क्योंकि ये पोटाशियम जब ज़्यादा हो जिसकी वजह से पेशेंट की एरिथमिया वगैरह होती है, तो ये इलेक्ट्रोलाइट भी नॉर्मल होनी चाहिए पेशेंट का। तो इसके बाद हम चले जाते हैं मतलब पेशेंट की सिक्रीशन बहुत ज़्यादा ना हो और एडिकेट कफ हो, ताकि अपने एयरवेज का प्रोटेक्ट कर सकता है। इसके अलावा जो है पेशेंट का जो हमारे पास जो होता है हेमोडायनामिकली स्टेबल होते हैं, मतलब आइनोट्रोपिक सपोर्ट पे ना हो, अगर हो तो मिनिमम आइनोट्रोपिक सपोर्ट पे होनी चाहिए, ज़्यादा पे नहीं। इसके अलावा जो होता है हम जो इस तरह हमने पीएफ रेशो का भी बताया था। पीएफ रेशो जो होता है मैंने मतलब पहले भी बताया कि वो मोर देन 200 होनी चाहिए। इसके अलावा जो है कफ लिक टेस्ट जो हमने भी बताया था वो पेशेंट की क्या हो जाए पॉजिटिव होनी चाहिए, मतलब जो एडिमा वगैरह डेवलप ना किया ना हो। तो इसके अलावा जो होता है एसबीटी ट्रायल जो हम देते हैं, जिसमें हम जो एबीजीज वगैरह और इसके अलावा पेशेंट जो होता है एजिटेशन, साइनोसिस और इसके ये सब कुछ देख लेते हैं। पेशेंट जो होता है हमारे पास टेकिकार्डिक ना हो। जो चिल्ड्रन होते हैं एडल्ट होते हैं इसके 120 से हार्ट रेट कम होनी चाहिए। और जो होता है ब्रेडिकार्डी में भी इस तरह ना हो कि ब्रेडी में चले मतलब 60 से ज़्यादा होनी चाहिए और 120 से कम होनी चाहिए। इस तरह जो होता है हमारे पास जो पीड्स होते हैं उसके 140 से कम होनी चाहिए होते हैं और न्यूनेट होते हैं 150 से कम होनी चाहिए, तो हार्ट रेट जो है ना। इसके अलावा अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं।